Megha, please continue. Very good afternoon, everyone. On the behalf of everyone, I, Megha Kumar, student of BMS, would like to welcome you all on this Speak Mecca chapter of Shobhit University. I would like to thank you all for connecting with us on this digital platform. Before we start the event, I would like to tell you all about the Speak Mecca, which is a society for the promotion of Indian classical music and culture among the youth. It is a nation. It is a non-political nationwide voluntary movement founded in 1977 by Dr. Kiran Seth, who was awarded Padma Shri by Padma Shri for his contribution in arts in 2009. The intention of this foundation is to enrich the quality of formal education by increasing awareness about different aspects of Indian heritage. In 2001, Speak Mecca was awarded by Rajiv Gandhi Sadbhavna Award in recognition of its contribution to youth development. Every year, Speak Mecca arranged more than 5,000 programs in more than 1,500 institutions across almost 1,000 cities, touching over 3 million students. After this, I would like to thank Info Analytica for supporting us in this event. जैसा कि पहले बताया था तो आज हमारे मुख्य अतिथि हैं वो शायद थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे, तहसील दिवस उन्हें ज्वाइन करना था तो वो नहीं आ पा रहे, तो मैं चाहूँगा कि आप ही कंटिन्यू करें आगे। गोर शिखर विजेंद्र जी हमारे साथ हमारे बीच में हैं, तो मुझे लगता है कि आप आमंत्रित करें और आगे बढ़ाएं। जी सर। A very warm and heartily good afternoon, everyone. Now I welcome Honorable Chancellor Kuvar Vijendra Sekhar Sir, artist Sri Kulkarni, Sri Rupak Kulkarni Ji and Sri Kalinath Mishra Ji, Vice Chancellor Professor Ranjit Singh Sir, respected Registrar Dr. Mahipal Singh, respected Dean, Director, Principal, HODs and our teachers. Speak Mecca Foundation, Saharanpur Range, Sri Pankaj Malhotra, Coordinator of Speak Mecca, Shobhit University, Gango, Sri Prashant, Dr. Prashant Kumar, and all my senior and junior. Now we have among us Honorable Kumar Shekhar Vijendra Sir, co-founder of Chancellor at Shobhit University, co-chairman of National Counseling on Education, chairman of Livelihood Development Research Foundation and advisor at Sri J.P. Mathur Charitable Trust. Now I request our Honorable Sir to address us with knowledge. Thank you very much. आप सबको मेरा बहुत बहुत नमस्कार, बहुत बहुत नमन। सबसे पहले मैं स्पीक मैकी के फाउंडर डॉक्टर किरण सेठ जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, साधुवाद देना चाहता हूँ कि उनके प्रयासों से न केवल भारतवर्ष में बल्कि संपूर्ण विश्व में भारतीय मेधा, भारतीय संगीत, भारतीय नृत्य, भारतीय संस्कृति का एक ऐसा उद्गम शुरुआत हुई जिसे आज सारा विश्व जान रहा है, पहचान रहा है। मैं स्पीक मैके के हमारे साथी श्री पंकज मल्होत्रा जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने शोभित विश्वविद्यालय को इस अद्भुत ऑर्गेनाइजेशन से जोड़ा और हमें एक मौका दिया कि हम इस संस्था के साथ मिलकर भारतीय परंपराओं, भारतीय सभ्यता, भारतीय संगीत को युवाओं तक पहुंचा सकें।
मेरे साथ मेरे कलीग कुलपति, कुल सचिव डॉक्टर प्रशांत और बहुत सारे युवा साथी आज हैं। हम सब स्वागत करते हैं और अभिनंदन करते हैं पंडित रूपक कुलकर्णी जी का और उनके साथ ही कालिदास मिश्रा। बहुत बहुत आप सबका अभिनंदन, बहुत बहुत आपका धन्यवाद, क्योंकि आप दोनों ने आज हमारे जीवन में वो लाने के लिए आज आप हमारे साथ हैं स्टूडियो से, वो भी लाइव, जो आज के कोविड टाइम में हम सब कहीं खो बैठे, वो है जीवन की लय। मेरा हमेशा मानना ये है कि संगीत जीवन में लय लाता है, और संगीत भी वो जिसे कृष्ण ने अपने मुख पे लगाया हो, बांसुरी। और बांसुरी बहुत सारे चीजों का एक महत्व जैसे है, बहुत सारे मैसेज भी देता है, क्योंकि मैं हमेशा कहता हूँ बहुत सारे देवी देवता भगवान अवतार हमारे धर्म में और हुए हैं, लेकिन सबने कहीं ना कहीं कहा सीरियस बन जाओ। सिर्फ कृष्ण ऐसे थे जिन्होंने कहा जीवन को जीना है, और शायद उस जीवन को जीने में बांसुरी का जो रूप है, जब मैं उसे देखता हूँ, एक बांस से बनी, एक तरफ से बंद है और खोखली है, तो कहीं ना कहीं वो शायद हमें कहती है ईगो से दूर हो जाओ। जहां तुम्हारे जीवन से ईगो हटी तो संगीत आ जाएगा, वहां म्यूजिक आ जाएगा। और मैं जब उसे और ध्यान से देखता हूँ बांसुरी को, तो उस बांसुरी में 8 छिद्र हैं, जो कहते हैं जिस पे भी हाथ रखोगे तो म्यूजिक आएगा, अकेले यदि बजना चाहोगे उन छेद को साथ नहीं लोगे तो म्यूजिक नहीं बजेगा। तो मैं हमेशा यही कहता हूं कि एक आई होता है मैं, उस आई का जब वी बन जाएगा, जो वी बनाने में 8 आई की जरूरत होती है, तो वो एक बन जाएगी जीवन की बांसुरी और एक संगीत होगा। तो रूपक जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत अभिनंदन। आज के टाइम में जहां हम क्यूरियोसिटी में जी रहे हैं कोविड की, हम सबको कामनेस की जरूरत है, और मैं उम्मीद करता हूं, आशा करता हूं, मुझे पूर्ण विश्वास भी है कि आज का जो ये समागम है, इस श्रृंखला में आप जो हमारे साथ हैं, ये जो संगत होगी आज, इस संगत से हम सब उस कामनेस की तरफ जाएंगे, उस जीवन को दोबारा से जीने की हिम्मत के साथ जाएंगे। आपका बहुत बहुत अभिनंदन, बहुत स्वागत हमारे परिवार में, इस वर्चुअल परिवार में। और अब हम आपको सुनने के लिए आतुर हैं, ओवर टू पंकज मल्होत्रा जी। थैंक यू वेरी मच, नमस्ते। थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद। आपका आशीर्वचन हमारी प्रेरणा, आपकी प्रेरणा से हम हमेशा से ही कार्य करते आए हैं और आगे भी आने वाले समय में करते रहेंगे, और उम्मीद करता हूँ कि आज के हमारे युवा साथी भी आपकी बातों को सुनकर निश्चित रूप से अपने जीवन को अलग प्रकार की गति देंगे, और रूपक जी का तो हमें एक स्नेह आशीर्वाद हमें मिलेगा ही। मैं सबको यहाँ एक ये बात बताना चाहूँगा कि ये कार्यक्रम में हमारे को इन्फोलिटिका का भी बहुत मदद मिल रहा है, उनके माध्यम से हम ये 15 कार्यक्रम की एक श्रृंखला कर रहे हैं, तो ये एक पूरी एक परम्परा स्पीक मैकी के साथ जुड़ी हुई है कि हमारे सपोर्टर्स हमको अलग प्रकार से मदद करते हैं ताकि हम ये कार्यक्रमों को हमारे युवा साथियों तक पहुँचा सकें। तो मैं विलंब नहीं चाहूँगा, हमारे साथ जो आज हमारे चीफ गेस्ट जुड़ने वाले थे उनसे मेरी अभी वार्ता हो गई है, कार्यक्रम के अंत में वो हमारे साथ जुड़ेंगे, आशीर्वचन देंगे। मैं निवेदन करता हूँ कृपया कार्यक्रम को आगे बढ़ाया जाए। मेघा प्लीज कंटिन्यू। Art form means flute. The flute of infinite is played without teasing and sound is love. Rupa Kulkarni ji has sprouted under the finest guidance of flute maestro Pandit Hari Prasad Chaurasia. Rupa Kulkarni ji gave his first solo flute performance at Darbar Hall, Barodra. Since then he has performed almost all the music conferences worldwide. Rupa Kulkarni ji has collaborated with many musicians from the West to create gleaming music. Rupa Kulkarni ji, with uphill training and hard work, has mastered Drupad Khayal and Tantkarika Ang style very well. Rupa Kulkarni ji has almost all the prestigious music conferences. So, sir, please share your experience journey with us and guide us.
मैं एक बार बीच में विलंब कर रहा हूँ, अगर कमिश्नर सर ने हमें ज्वाइन किया है, जैसा मुझे बताया गया कि वो रास्ते में है, अगर वो हमारी बात सुन पा रहे हैं तो मैं चाहूँगा कि आशीर्वचन हमें दे पाए हमारे आयुक्त महोदय डीवी राजमौली जी। ठीक है, हम विलंब नहीं चाहेंगे, हम चाहेंगे क्योंकि उनका भी कहना था कि मैं शायद कनेक्टिविटी का इशू रहेगा, तो हम रूपक जी से निवेदन करते हैं कृपया कार्यक्रम का शुभारंभ करें। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद शोभित यूनिवर्सिटी जो कि संगीत को बढ़ावा दे रहे हैं और स्पीक मैके की तरफ से, क्योंकि स्पीक मैके मैं अपने आप को भी स्पीक मैके का एक मेंबर समझता हूँ, एक वॉलंटियर समझता हूँ। और आज के इस दौर में जैसे चांसलर साहब ने कहा कि कोविड के समय में जो कि वातावरण थोड़ा अशुद्ध है, तो हम थोड़ा संगीत के ज़रिए उसको शुद्ध करें, इसलिए मैंने आज एक राग चुना है जो कि इस समय का राग है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि हिंदुस्तानी संगीत में राग समय का बहुत महत्व है, तो इस समय दोपहर है, आफ्टरनून है, तो मैं दोपहर का राग और वातावरण शुद्धि के लिए इस राग का नाम है राग शुद्ध सारंग। और हमारे साथ पंडित कालीनाथ मिश्रा जी जो कि हिंदुस्तान के बहुत बड़े तबला वादक है, सब जानते हैं उनको, और स्पीक मैके से बहुत पहले से जुड़े हुए हैं और हमारे साथ काफ़ी बजाते रहते हैं। तो राग शुद्ध सारंग में मैं आराग जोल और दो रचना बजाऊंगा जो कि मव मात्रा के मत्तन और द्वित तिंतन में है। और सभी से निवेदन है कि अगर आपको बाहरी वातावरण से थोड़ा दूर रहना है तो अपने अंदर के वातावरण को महसूस कीजिए। आप अपने आंखें बंद करके सुनेंगे तो अपना अंतकरण, अपना अंदरूनी रूह भी आपकी हमारी शुद्ध हो जाएगी। तो राग शुद्ध सारंग। Mm-hmm.
हाथ का जोर है। Thank you.
अभी दूध बंदिश चिंता में। Mm-hmm.
Thank you. If you have any questions, you are free to ask. Hello. Yeah. धन्यवाद पंडित जी, बहुत अद्भुत प्रस्तुति के लिए। शोभित विश्वविद्यालय परिवार आपका हृदय तल की गहराइयों से आभारी है कि इतनी अच्छी प्रस्तुति आपने दी। कुछ प्रश्न बच्चों की तरफ से मेरे पास आए हैं। सबसे पहला प्रश्न तो पंडित जी ये है कि हम सभी जो विद्यार्थी हैं वो सब युवा हैं जी, शास्त्रीय संगीत से उतना नहीं जुड़ पाते हैं, तो ऐसे में अपने अन्य साथियों तक इस संदेश को, इस यात्रा को कैसे हम पहुंचाएं? मैं इस बात को नहीं मानता हूँ कि शास्त्रीय संगीत को हम नहीं समझते हैं, क्योंकि कोई भी आदमी हो एक संगीत तो सुनता ही होगा जी। अब हर संगीत में साथ ही सुर होते हैं, तो हम जब तक हम खुद उसके पास नहीं पहुँचे तो हम उसको समझ नहीं पाएंगे जी। किसी भी चीज़ में हमको रुचि लानी हो तो हम उसको सुनते हैं और सुनते सुनते या करते करते उस बात को हम महसूस करते हैं। तो मेरी यही एक रिक्वेस्ट है सबको कि आप कभी भी मत ये सोचिए कि आप शास्त्रीय संगीत को नहीं समझ सकते, क्योंकि अगर जो मूक जानवर है, मूक प्राणी है, वो अगर संगीत को समझ सकता है, शास्त्रीय संगीत को, तो हम तो जीते जागते इंसान हैं, हम तो समझ ही सकते हैं। हमारी इसमें भाषा भी है और संगीत की एक ही भाषा सात सुर है, जो कि किसी भी संगीत में सात ही सुर है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि अगर आप सुबह 15 मिनट उठने के बाद और रात को सोने से पहले 15 मिनट शास्त्रीय संगीत कोई भी सुनेंगे आप, तो आपको धीरे धीरे अपने अंदर वो मतलब जागृति हो जाएगी, अनुभूति हो जाएगी कि हम शास्त्रीय संगीत समझ पाएंगे। और शास्त्रीय संगीत समझना ज़रूरी नहीं है, शास्त्रीय संगीत एंजॉय करना बहुत ज़रूरी है। हम किसी भी चीज़ को एंजॉय कर सकते हैं तो हम कुछ भी कर सकते हैं। तो यही मेरी आज्ञा है कि आप सभी श्रोता, आप बच्चे कम से कम 10 से 15 मिनट सोने से पहले और उठने के बाद सुने, कोई भी संगीत हो, शास्त्रीय संगीत में कोई भी गायन हो, वादन हो, आप कुछ भी सुन सकते हैं और धीरे धीरे आपको उसमें रुचि आ जाएगी और आप समझ भी पाएंगे जी। धन्यवाद पंडित जी, जी। दूसरा प्रश्न एक और बच्चे की तरफ से आया है कि कोई सामान्य व्यक्ति है जिसे संगीत का उतना अनुभव नहीं है, जो सुबह, दोपहर और शाम के जो अलग अलग राग हैं उसमें कैसे अंतर हम कर पाए? जो शास्त्रीय संगीत, हिंदुस्तानी संगीत है जी, हम उसको नॉर्थ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक कहते हैं, तो वो जो राग जो बने हैं समय के हिसाब से बने हैं, क्योंकि जो अपना बॉडी क्लॉक होता है उसी हिसाब से बने हुए हैं। हम सब जब सुबह उठते हैं कि हमारा मूड थोड़ा भक्ति प्रधान रहता है, तो भक्ति प्रधान राग है, तो उसमें बहुत सारे भक्ति होती है और उसमें थोड़ा चैतन्य भी होता है, सूरज उगता है, उससे भी बातें उसमें हैं, तो उसी हिसाब से बने गए हैं। जैसे दोपहर का समय था अभी, मैंने राग शुद्ध सारंग बजाए, तो दोपहर के वक्त हम काफ़ी चहल पहल में रहते हैं, काफ़ी एक्टिव रहते हैं, सब काम अपना चलता रहता है, तो ये सारे प्रकार के जो राग है दोपहर के राग उसी तरह से बजाए जाते हैं, उसी तरह से उसको अनुभव कर सकते हैं। और शाम को जो राग है उसमें थोड़ा सा नर्वसनेस या थोड़ा क्वाइलिक राग, जैसे संधि प्रकाश राग, तो उसमें भी सारा दिन काम करके हम थकते हैं, उस वह हमारा शरीर का जो मूड होता है या शरीर की जो अवस्था होती है वो हिसाब से राग बने हैं, और हम अगर उसको ध्यान से सुनेंगे तो हम उसको महसूस जरूर करेंगे। रात के जो राग है, थोड़ा सा मतलब सब काम करने के बाद हम बिस्तर पे बैठते हैं तो थोड़ा सा हमको फिर ऊर्जा आती है, थोड़ा सा मूड भी हमारा थोड़ा सा अच्छा रहता है, तो वो हिसाब से राग बने हुए हैं। मैं कह सकता हूँ कि रात के जो राग थोड़े हैं वो रोमांटिक राग भी है, तो वो हिसाब से बने हुए हैं। तो हमारे शरीर की जो अवस्था सारा दिन रहती है 24 घंटा, वो हिसाब से राग बने हुए हैं जी। धन्यवाद। एक और प्रश्न मेरा एक बच्चे की तरफ से आया है कि बांसुरी अगर लकड़ी की है या किसी धातु की है तो क्या ऐसा होने पे स्वर बदल जाते हैं? उसकी आवाज बदल सकती है, मगर फिर उसको हम बांसुरी नहीं कह सकते, क्योंकि बांसुरी का मतलब है बांस से बनी हुई, बाम्बू से बनी हुई, तो बांस से बनी हुई जिसमें से सुर आते हैं, इसलिए उसको बांसुरी कहते हैं। तो बनाने के लिए
एक पाइप सीधे पाइप पीवीसी पाइप की या कांच की या एक्रिलिक की भी बना सकते हैं, फिर उसको बांसुरी नहीं कह सकते क्योंकि उसमें बांस है ही नहीं, बांबू नहीं है, तो उसको और कुछ नाम दे सकते हैं। मैं बांसुरी कहेंगे तो सिर्फ यही होगी, इसके साइज़ छोटे बड़े हो सकते हैं, 4 इंच से 40 इंच तक, 50 इंच तक भी हम बना सकते हैं बांसुरी, जैसे बांबू की अवेलेबिलिटी होगी उस हिसाब से। तो बांसुरी हमेशा बांस की ही रहेगी। जी जी, बांसुरी अर्थात बांस। जी जी, एक और प्रश्न है कि शास्त्रीय संगीत में आलाप का महत्व थोड़ा सा बता दीजिए, कि शास्त्रीय संगीत में आलाप का क्या महत्व है पंडित जी? शास्त्रीय संगीत में बहुत ज़्यादा महत्व आलाप का है। जो कलाकार आलाप अच्छे से कर पाएगा वो राग को अच्छे से दिखा सकता है। जैसे हम जब बिगिनिंग करते हैं कुछ भी लिखने के लिए, तो हम धीरे धीरे उसको रखते हैं ना, ए या अ, हम तुरंत हम लिख नहीं पाते, तो जैसे जैसे हम उसको घोटेंगे, जैसे जैसे हम करते जाएंगे उसके अनुसार उसका रूप निखर आएगा, ए कैसा होगा, बी कैसे होगा, उसके बाद फिर कर्सिव आइकन आता है। तो वैसे आलाप का महत्व वैसे ही है, हम धीरे धीरे राग को उसको हम बढ़ाते हैं, उसको इम्प्रोवाइज़ करते हैं, उसके बाद फिर जब तबले के साथ आता है तो उसमें फिर बहुत सारे हम रंग डाल सकते हैं। जैसे कर्सिव राइटिंग की बात की, वैसे तबले के साथ हम या पखावे के साथ या अन्य कोई इंस्ट्रूमेंट के साथ हम उसके साथ हम बजा सकते हैं, मगर मेन आलाप का उद्देश्य यही है कि राग की शुद्धता को दिखाना, क्योंकि आलाप में ही राग दिखता है पूरा। एक बार उस राग का स्वरूप कायम किया आलाप के जरिए, तो फिर राग कायम हमेशा अंत तक वैसे ही रहता है वो। ये बहुत अच्छा प्रश्न था जी। एक अंतिम प्रश्न है आपके लिए सर, कि क्या किसी बांसुरी में स्केल को चेंज किया जा सकता है, बदला जा सकता है? हाँ, मतलब जैसे हम 3 उंगली बंद करते हैं तो उसको सा कहते हैं जी। अभी मैंने जिस स्वर में बजा रहा हूँ वो ई है जी। अगर मुझे डी में बजाया, सफ़ेद दो में बजाना, तो हम मुझे ये दो नीचे का और हाफ ये छेद बंद करना होगा, तो वो सफ़ेद दो में बजेगी जी। तो वैसे ही होगा, इसको मतलब हम ट्रांसपोज करके बजा सकते हैं दिमाग में। और हर एक सुर की अलग बांसुरी भी होती है, सफ़ेद 3 की बांसुरी है, सफ़ेद 2 की बांसुरी होती है, सफ़ेद 1 की बांसुरी होती है, छोटी बड़ी मीडियम सब तरह की बांसुरी बनती है जी। धन्यवाद पंडित जी, आपने विद्यार्थियों के इन सारे प्रश्नों का उत्तर दिया। मुझे उम्मीद है कि आज बच्चों ने शास्त्रीय संगीत के बारे में बारीकी से बहुत सारे ज्ञान को अर्जन किया होगा, और सच में ही आपका ये कार्यक्रम बड़ा ही आनंददायक रहा है। मैं कार्यक्रम को आगे की ओर ले जाते हुए पंकज जी से जानना चाहूंगा कि क्या हमारे बीच में कमिश्नर साहब आ चुके हैं सर? सही बात है, मैं देख रहा हूँ सर, अभी कोशिश कर रहा हूँ कि उन्होंने कमेंट किया था, तो आई होप कि वो ज्वाइन करेंगे हमें, उन्होंने कहा है। तो हम इस बीच हम थोड़ी सी चर्चा मैं पंडित जी से करना चाहूँगा, जैसे ही ज्वाइन करते हैं, कि आज जो आपने कार्यक्रम प्रस्तुत किया है निश्चित रूप से वह सभी हमारे युवा साथियों के लिए एक अलग ही उन्होंने एक सीमा प्रारंभ की है जिसमें वो पेश करेंगे। और मैं ये जानना चाहूँगा पंडित जी से कि आप बच्चों के लिए क्या संदेश देना चाहते हैं, कि युवा साथी है जो हमारे आमतौर पर वो शास्त्रीय संगीत से दूर रहते हैं, क्योंकि बचपन से ही उनके दिमाग में एक इमेज रहती है कि दृश्य बना रहता है, और मुझे लगता है उसी को देखते वो आगे आगे बढ़ते हैं। तो मैं चाहूंगा कि इसमें इस बात को आप कैसे स्पष्ट करेंगे, क्योंकि आप भी उस जीवन से गुजरे होंगे अपने बचपन में, तो आपने क्या अपने मस्तिष्क पटल पर देखा जो हमारे युवा साथी आज देख रहे हैं, उसमें आप किस तरह से, थोड़ा सा मैं यहाँ जरूर चाहूंगा आपकी तरफ से कुछ। जी, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है आपने। मैं इस बारे में बच्चों को दोष नहीं देना चाहता हूँ, बच्चों के माँ बाप को दोष देना चाहूँगा या दादा दादी को, क्योंकि वो खुद वही सुनते होंगे जो बच्चे सुनेंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि बच्चे को बाकी कोई संगीत पसंद आता है, शास्त्रीय संगीत पसंद नहीं आता, क्योंकि हमने उसको बचपन से नहीं सुनाया है। हम बच्चे वही करेंगे जो हम कर रहे हैं, अगर हम उनको शुरू से ही बचपन से ही शास्त्रीय संगीत सुनाएंगे तो उनके अंदर उनके ऊपर वो संस्कार अपने आप आ जाएंगे। इसमें मैं शुरुआत में बात की थी कि अगर आपको संगीत में रुचि पैदा करनी है शास्त्रीय संगीत में, तो कम से कम
15 मिनट सोने से पहले और 15 मिनट उठने के बाद अगर सुनेंगे तो अपने आप उसमें आप वो अपने आप मतलब एक संस्कार अपने आप अंदर चले जाएंगे। कैसे जाएंगे कब जाएंगे वो कह नहीं सकते मगर ज़रूर उसमें आ जाएंगे। और मैं ये नहीं मानता कि युवा पीढ़ी शास्त्रीय संगीत से दूर है, क्योंकि बहुत सारे युवा कलाकार हैं जो अभी अच्छा बजा रहे हैं, अच्छा गा रहे हैं। और मैं खुद कॉन्सर्ट में देखा है मैंने कि युवा पीढ़ी काफ़ी आती है सुनने के लिए। तो मुझे अभी तक ये मैं नहीं मान सकता कि युवा पीढ़ी दूर है। हाँ, वो गिटार भी सुनेगी, बाकी इंस्ट्रूमेंट भी सुनेगी, मगर उसमें भी कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि वो भी संगीत ही है, सात सौ का ही संगीत है। मगर हम डिसाइड करें। और मैं इस बारे में स्पीक मैके का बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने 40 साल से ये एक मूवमेंट चलाया है कि शास्त्रीय संगीत को बच्चों बच्चे तक पहुँचाए। तो ये बहुत बड़ा एक कार्य है और हम सब साथ में जुड़े हैं, तो मेरे आशा है कि युवा और बहुत सारे बच्चे भी इसमें शास्त्रीय संगीत में रुचि पैदा हो जाएगी, ये मेरी आशा है। धन्यवाद सर, बहुत अच्छे से आपने सारे पक्ष को आपने रखा। और कमिश्नर साहब ने कई बार बीच में कोशिश किया जुड़ने का, उनका बहुत मन था, और चूंकि वो कला से काफी जुड़े हुए व्यक्ति हैं इसलिए उनका बहुत मन था, लेकिन तहसील दिवस की वजह से नहीं आ पाए। बीच में उन्होंने कनेक्ट किया लेकिन बात नहीं हो पाई क्योंकि नेटवर्क इशू है, रास्ते में ही है, तो उनका दायित्व है वो पूर्ण करने में। लेकिन उनकी तरफ से ही मैसेज है, मैं सभी युवा साथियों के लिए देना चाहूंगा कि सभी को हमारी वैल्यूज को समझना चाहिए, शास्त्रीय संगीत, शास्त्रीय नृत्य, हमारे परंपरागत लोकगीत और उनसे जुड़ी हुई परंपराओं को आप सभी को सहेज के रखना है। और आप इस मुश्किल कोविड के समय में भी इस संगीत के साथ अपने आप को आप उत्साहित रख सकते हैं और अच्छी दिशा में आगे बढ़ सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद कालीनाथ मिश्रा जी, आपका भी, आपने इतना अच्छा संगीत और संगतकारी की आपने। और मैं यहाँ एक बार सबसे पूरे विद्यालय का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने आप हमारे सब बीच में जो बच्चे जुड़े हैं उनको मौका दिया हमारी बात पहुँचाने का कि शास्त्रीय संगीत और परंपराओं को युवाओं तक पहुँचाना है। हमारा एक विजन भी है कि 2030 तक हम चाहते हैं कि हर बच्चे तक हमारी परंपराएं, हमारा संगीत तक पहुंचे, जो हम सबकी धरोहर है। और मैं धन्यवाद करना चाहूंगा पूरे एडमिनिस्ट्रेशन का जिन्होंने हमें आज ये प्लेटफॉर्म दिया, हमारे शेखर विजेंद्र जी, प्रशांत सर, हमारे टीम और हमारे वीसी साहब, एक बार फिर से मैं धन्यवाद करता हूँ। प्रशांत जी, आप कुछ कहना चाहें तो। जी, मैं शोभित विश्वविद्यालय परिवार की ओर से सबसे पहले मैं हृदय तल की गहराइयों से आभारी हूँ पंडित रूपक कुलकर्णी जी का, जिनका सानिध्य आज हमें प्राप्त हुआ। पंडित जी निस्संदेह आज का कार्यक्रम जिस दौर में हम जी रहे हैं, COVID-19 महामारी के दौर में, इस तरह के कार्यक्रम बहुत ही ज़्यादा सुकून हमें देते हैं और हमें आनंद की तरफ लेके जाते हैं। मैं आपका हृदय तल की गहराइयों से पुनः आभार व्यक्त करता हूँ। मैं आभारी हूँ श्री कालीनाथ मिश्रा जी का, आपकी तबले की धुन ने सच में ही इस पूरे कार्यक्रम को एक लय प्रदान की। श्री कालीनाथ मिश्रा जी, मैं आभारी हूँ स्पीक मैके सोसाइटी का जिन्होंने इस कार्यक्रम में शोभित विश्वविद्यालय परिवार को अपना साथी सहयोगी चुना। मैं हृदय दल की गहराइयों से आभारी हूँ चांसलर सर का, कुंवर शेखर विजेंद्र सर, जिन्होंने अपने कीमती समय में से इस कार्यक्रम के लिए समय दिया। सर, आप हमेशा इस तरह के कार्यक्रम के लिए हमारे लिए प्रेरणा हैं, हमारा मार्गदर्शन आप करते रहते हैं। आप इस कार्यक्रम में अपने व्यस्त समय में से अपने समय निकाल के आप इसमें जुड़े रहे पूरे समय। मैं आपका हृदय की गहराइयों से पुनः आभारी हूँ, आपका धन्यवाद देता हूँ सर। मैं आभारी हूँ संस्था के कुलपति महोदय प्रोफेसर रणजीत सिंह सर का, पूरे समय हमारे साथ जुड़े रहे। रजिस्ट्रार साहब महिपाल सिंह सर, आप दोनों सर कार्यक्रम को सफल बनाने में आपने समय समय पर अपना मार्गदर्शन दिया है सर। साथ ही में जितने भी हमारे साथ जुड़े हुए डीन्स हैं, प्रिंसिपल्स हैं, डायरेक्टर्स हैं, एचओडीज हैं, फैकल्टी मेंबर्स हैं और प्यारे बच्चे हैं, आप सभी का मैं एक बार पुनः दिल की गहराइयों से धन्यवाद देता हूँ।
साथ ही साथ में इस कार्यक्रम के सपोर्टर रहे हैं इन्फो एनालिटिका, उनके हम विशेष आभारी हैं। अंत में आप सभी का हृदय तल की गहराइयों से पुनः कोटि कोटि धन्यवाद। पंकज जी धन्यवाद। प्रशांत जी बहुत अच्छा कार्यक्रम रहा और हम आशा करते हैं कि आज का कार्यक्रम सफल रूप से बच्चों तक भी पहुंचा होगा। हमारा संदेश